हेलो प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम सीखेंगे नेम ऑफ बर्ड्स, परिंदों के नाम, इंग्लिश एंड उर्दू दोनों में। डक, डक मीन बतख। क्रो, क्रो मीन कौवा। ऑल मीन उल्लू। ईगल, ईगल मीन उकाब। बैट, बैट मीन चमगादड़। तो चलो शुरू करते हैं कलर्स के साथ। डक, ग्रीन कलर, D U C K। डक, डक मीन बतख, डक मीन बतख। क्रो, ब्लैक कलर, C R O W। क्रो, क्रो मीन कौवा, क्रो मीन कौवा। ऑल, ऑरेंज कलर, O W L। ऑल मीन उल्लू, ऑल मीन उल्लू। ईगल, स्काई ब्लू कलर, E A G L E। ईगल, ईगल मीन उकाब, ईगल मीन उकाब। बैट, ब्लू कलर, B A T। बैट, बैट मीन चमगादड़, बैट मीन चमगादड़। बच्चों, आज हमने क्या सीखा? नेम ऑफ बर्ड्स, परिंदों के नाम। डक, डक मीन बतख। क्रो, क्रो मीन कौवा। ऑल मीन उल्लू। ईगल, ईगल मीन उकाब। बैट, बैट मीन चमगादड़। Okay, bye. Thanks for watching. Please subscribe my channel.